Alhamdulillah, Rabbil Alameen, wa salatu wa salamu ala sayyidi al-anbiya'i wal mursaleen, amma ba'd. Fa'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir Rahmanir Rahim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'atuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaruka al-untha wa inni sammaytuha maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajeem. Sadaqa Allahul Aliyyul Azim. وبلغنا رسوله النبي رحمه الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. گزشتہ اتوار میں آیت نمبر 35 کی تفسیر بیان کی گئی تھی. حضرت عمران کی بیوی نے رب کی بارگاہ میں دعا کی. میں نے بتایا تھا کہ انہوں نے دعا کی, ایک خواہش ہوئی چڑیا دیکھ کر, اور دعا کی کہ مجھے, یعنی کہ ایک تمنا ہوئی, حیض آ گیا, حیض آیا تو پھر دعا کی کہ اللہ اگر تو مجھے اولاد عطا فرمائے تو وہ بیت المقدس کے لیے آزاد ہے, معافی بطنی محررہ جو بھی میرے پیٹ میں ہے. اب جو بھی میرے پیٹ میں اگر دو بھی ہو جائیں تو دونوں آزاد ہیں. یہ بیت المقدس کی خدمت کے لیے آپ نے وقف کیا. اس دین میں یہ جائز تھا وقف کرنا, ہمارے دین میں بھی کر سکتے ہیں, لیکن یہ وہ وقف نہیں ہے کہ بھئی جیسے مسجد میں وقف کرتے ہیں, ایسا وقف نہیں. لیکن یہاں وقف سے مراد یہ ہے کہ اب ہم اس سے اپنی خدمت نہیں لے سکتے, اپنا کام نہیں کروا سکتے, اسے دین کے کام کے لیے ہم نے وقف کر دیا. یہ ایک یعنی کہ صورت ہو سکتی. ہمارے دین میں واجب ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اس دین میں اگر اس طرح کی منت مان لی تو اس صورت میں جو ہے وہ یعنی کہ نظر ہو جاتی تھی, اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہ اس سے پھر گھر کا کام کاج کروانا یا اپنی خدمت لینا یا کوئی بھی کام کروانا منع تھا. پھر وہ اللہ کے گھر ہی کا کام کرے, جس کام کے لیے اسے وقف کیا گیا وہی کام کرے. نظر جو مانی جاتی ہے, نظر شرعی جسے کہہ لیں, شریعت کی نظر میں جو منت ہے, منت دو قسم کی ہے, ایک شریعت کی نظر میں نظر ہے اور ایک لوگ ڈکشنری کے اعتبار سے نظر ہے. نظر کہتے ہیں منت, کہتے ہیں اپنے آپ پر کسی چیز کو ضروری کر لینا. وہ ہے نہیں ضروری لیکن آپ نے اپنے لیے کر لی ضروری, ٹھیک ہے. تو نظر شرعی جو ہوتی ہے نا, اس کی کچھ شرطیں ہوتی ہیں. ایک شرط تو یہ ہے کہ وہ نظر اللہ کے لیے ہونی چاہیے, وہ نظر جو ہے وہ اللہ کے لیے ہونی چاہیے. دوسری شرط یہ ہے کہ وہ نظر شریعت میں کہیں نہ کہیں وہ کام واجب ہونا چاہیے, کہیں نہ کہیں وہ کام فرض واجب, ایسا کوئی ضروری کام ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ ہر جگہ نفل ہی نفل ہو, نہیں, کہیں کسی جگہ پر وہ واجب ہونا چاہیے, ایسی نظر ہونی چاہیے. تو یہ یعنی کہ نظر شرعی کے لیے یہ ایک یعنی شرط ہے. اور ایک شرط یہ بھی ہے کہ وہ کام یعنی کہ ایسا ہو جو عادتاً نہ کیا جاتا ہو بلکہ عبادت کے طور پر کیا جائے, یعنی وہ کام عادتاً نہ ہوتا ہو, عادت کے طور پر آدمی کرتا ہے وہ نہ ہو. ایسا نہیں کہ اگر میرا بیٹا اچھا ہو گیا تو میں جو ہے نماز کے لیے یعنی کہ میں کل صبح نہاؤں گا. بھائی نہانا تو عادت کے طور پر, بندہ روز صبح نہاتا تو کل صبح نہاؤں گا تو یہ تو عادت کے طور پر ہوا. یا یہ کہ اگر میرا بچہ اچھا ہو گیا ہے, اس سے شفا مل گئی تو میں کھانا کھاؤں گا. بھائی کھانا تو عادت کے طور پر روزانہ کھاتا ہے, تو یہ کوئی منت نہیں ہوئی. تو وہ منت عادت کے طور پر نہ ہو, یعنی وہ جس کام کی منت مانی جا رہی ہے وہ عادت نہ ہو بلکہ عبادت ہونی چاہیے. تو یہ تین شرطیں ہیں نظر شرعی کے لیے. اس میں سے ایک بھی شرط نہیں پائی گئی تو وہ نظر نظر شرعی نہیں ہے. اب یہ کچھ لوگ منت مانتے ہیں کہ جو ہے میں فلاں جگہ چل کر جاؤں گا, ہے نا, یا یہ کہ میں چراغ جلاؤں گا وغیرہ وغیرہ, اس طرح کی منتیں مانی جاتی ہے. اور بھی بہت سی پھول, یعنی چادر چڑھاؤں گا, مزار پر چادر چڑھاؤں گا. اگر پھولوں کی چادر چڑھانا ہے تو ٹھیک ہے, کپڑے کی چادر تو ویسٹ ہے, بیکار ہے, ہے نا. تو اصل میں کپڑے کی چادر چڑھانے کا جو مسئلہ ہے نا, اب لوگ سمجھتے نہیں ہیں یہ مسئلہ, یعنی بات جو ہے نا وہ یہ کہ لوگ سمجھتے نہیں ہیں. اور اگر ہم اس طرح کی بات کریں تو لوگ ہم پر ہی فتوے لگانا شروع کر دیں کہ گیا کام سے. لیکن بات یہ ہے کہ مزاروں پر, قبروں پر چادر ہی نہیں چڑھانی چاہیے. پہلی بات, پہلی میں جو مسئلے کی بات ہوئی کہ قبر پر کوئی یعنی چادر نہیں ہونی چاہیے کپڑے کی, اور اسی طرح اس پر چونا لگا ہوا بھی نہیں ہونا چاہیے, چونا بھی نہیں لگانا چاہیے. آج کل لوگ دفن کرنے کے بعد چونا بھی لگاتے رہتے ہیں, پتہ نہیں کیوں لگاتے ہیں, ہے نا, چونے سے یا چونا ٹھنڈک کے لیے لگاتے ہیں تو سمجھ میں نہیں آتا. ایک تو وہ اس کا تعلق آگ سے ہے, گرم گرم ہوتا ہے, پانی میں آپ چونا ڈالو گرم ہوتا ہے, تو اس کا تعلق آگ سے ہے. تو ویسی چیزیں تو قبر سے دور رکھنی چاہیے, تو پتہ نہیں چونا ڈال کر کیا کرتے ہیں. تو بہرحال یہ یعنی کہ قبر پر چادر بھی نہیں ہونی چاہیے, چونا نہیں ہونا چاہیے, قبر کو پکی بھی نہیں کرنی ہے.
अब ये जो एक चादर यानी डालते हैं तो मसला फूल तो डाल सकते हैं कि इसलिए कि अल्लाह के रसूल के हदीस से साबित, चाहे फूल डालो चाहे पत्तियाँ डालो, है ना, घास फूस वो सारी चीज़ें जायज़ है, कर सकते हैं। आम कब्र पर बिल्कुल चादर नहीं, लेकिन अगर कोई अल्लाह का वली है तो फिर उसकी कब्र पर एक चादर की इजाज़त है, एक चादर। आम कब्र पर कोई चादर नहीं, अल्लाह का वली है, महबूब बंदा, नेकोकार था, सालेहीन में से है, तो उस पर एक चादर। वो क्यों एक चादर है? आम कब्रों से मुमताज़ हो जाए, वो थोड़ा सा अलग निकल कर आए कि ये यानी इस पर कपड़े की चादर डाली हुई है, मतलब ये आम कब्र नहीं है, ये किसी ख़ास की कब्र है, ये सिर्फ पहचान के लिए। अब उस पर चादरों का यानी ढेर लगा दो कोई फ़ायदा नहीं है, चादरों का ढेर लगाने का कोई फ़ायदा नहीं, लेकिन हमने एक सिस्टम बना दिया और हम चादर ढगला बंद लगा देते हैं, उसका ढेर लगा देते हैं, इसका कोई फ़ायदा नहीं है, सिर्फ कब्र पर वज़न बढ़ रहा है, पता नहीं वज़न क्यों बढ़ा रहे हैं, है ना। तो एक चादर वो भी सिर्फ मुमताज़ इम्तियाज़ के लिए कि भाई ये आम कब्र नहीं, ये ख़ास कब्र है, ये किसी बुज़ुर्ग की कब्र है, अल्लाह वाले की कब्र है, ये किया जा सकता है। फूल पत्ती वगैरह वो तो सारी कब्रों पर चढ़ाया जा सकता है, और मुर्दे आम कब्रों पर हम डालते हैं तो उसका फ़ायदा ये होता है कि उसकी तस्बीह से अगर अज़ाब हो रहा हो तो अज़ाब में तकफीफ़ होती है, और ये अज़ाब में तकफीफ ही के लिए डाला जाता है। तो फिर औलिया की कब्रों पर क्यों डालते हो, वहाँ कौन सा अज़ाब हो रहा है, वहाँ कौन सी तकफीफ़ करवानी है? तो ये कि उससे दो फ़ायदे होते, एक तो साहिब यानी कि तर चीज़ों की तस्बीह से उनके दिलों को सुकून मिलता है, उन्हें तसल्ली मिलती है, सुकून मिलता है, तो उनका सुकून का ज़रिया है। आने जाने वालों के लिए खुशबू का इंतज़ाम भी है, फूलों की खुशबू आएगी, और साथ ही साथ ये कि थोड़ा सा अच्छा दिखेगा, एक मंज़र भी खूबसूरत हो जाएगा, तो एक खूबसूरत मंज़र भी है और साथ ही साथ खुशबू आने जाने वालों के लिए। और साहिब कब्र का फ़ायदा यानी साहिब मज़ार का फ़ायदा ये कि उनके लिए ये तर चीज़ें तस्बीह पड़ेगी तो उनको मज़ा आ जाएगा, उनके लिए बेस्ट गिफ्ट है, है ना, कि वो अल्लाह का जिक्र करे और ये सुने तो इनको मज़ा आ जाए, तो ये उनके लिए अच्छी बात है। बहरहाल तो कब्र पर यानी कि आम कब्रों पर तो चादर नहीं, लेकिन अल्लाह के वली की कब्र पर एक चादर हम डाल सकते हैं। तो हाँ, मैं ये बता रहा था कि अब ये नज़र मानते हैं ना, नज़र तो चादर चढ़ाने की, तो इसका तो कोई फ़ायदा नहीं, ये कोई इबादत नहीं है किसी यानी शरीयत में कहीं पर वाजिब नहीं है, पैदल चलकर जाना शरीयत में कहीं भी वाजिब है ही नहीं, तो ये नज़र शरई नहीं होगी, है ना, बल्कि ये नज़र नज़र लुग़वी होगी, डिक्शनरी वाली, लुगत वाली, यानी कि ज़रूरी शरीयत की जानिब से उसे पूरा करना ज़रूरी नहीं, लेकिन यानी पूरी करनी चाहिए, ऐसी नज़रों को भी पूरा करना चाहिए अगर वो शरीयत के ख़िलाफ़ ना हो तो। अब ये कि चादर चढ़ाने की अगर नजर मानी तो उसकी जगह पर फ़कीर को दे दे उतनी रकम, जितने में चादर आती उतनी रकम आप, या फिर फूलों की चादर चढ़ा दे, अगर आपने ये कहा भाई मैं चादर चढ़ाऊँगा तो फूलों की चादर चढ़ा दे, जितनी कीमती चढ़ानी हो जितने फूल डालने हो डालें, कोई मसला नहीं है। तो बहरहाल ये यानी लेकिन ये कि जैसे अल्लाह के रसूल के ज़माने में एक यानी कि शख्स ने मन्नत मानी थी कि मेरा फला काम हुआ तो मैं बैतुल मुक़द्दस में चिराग जलाऊँगा, तो उस ज़माने में चिराग जलाने की ज़रूरत थी, वहाँ ट्यूबलाइट नहीं थी, बल्ब नहीं थे, इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी, रोशनी का इंतजाम, तो रोशनी के इंतज़ाम के लिए ये नज़र मानी जाती थी कि मैं बैतुल मुक़द्दस में चिराग जलाऊंगा, मतलब ये कि वहाँ रोशनी करूंगा, रोशनी करूंगा का मतलब ये हुआ कि वहाँ तेल या घी या जो भी है जिस चीज़ से जलाया जाना उसका इंतज़ाम करूँगा और वह जलाऊँगा, तो यानी वहाँ कुछ खर्च करना पड़ेगा, तो उन्होंने नज़र मानी थी। अब ये रोशनी करना ये कहीं भी शरीयत में वाजिब नहीं है, तो हो ही यानी नज़र शरई नहीं है, नज़र लुग़वी है, लेकिन सरकार ने फरमाया, उन्होंने अर्ज़ किया कि या रसूल मैंने ऐसी नज़र मानी थी, सरकार ने कहा पूरी करो, तो उन्होंने पूरी की। तो कहने के बाद कि ऐसी भी नज़रें अगर मानी हो कि जो शरीयत के ख़िलाफ़ ना हो तो फिर उससे पूरा करने में कोई हर्ज नहीं है। अब यानी कुछ लोग जो है ना वो ऐसी ऐसी नज़रें मानते हैं, मिसाल के तौर पर कि वो नज़र मानते हैं कि मैं अपने बच्चे के पैर में कड़ा पहनाऊँगी, औरतें ख़ास तौर पर अपने बच्चे के यानी कि कान में कड़ी या पैर में कड़ा, अबे हराम है मर्दों को, अगर लड़का है तो हराम है, लड़की है तो पहनाओ, बिल्कुल पहनाओ, जायज़ है, पैदा होते ही पहना दो, कोई हर्ज नहीं, चाहे मन्नत मानो या ना मानो पहना सकते हो, लेकिन ये कि लड़कों के लिए इस तरह की यानी कि नज़र व मन्नत पाना, कान में कड़ी पहनाना या पैरों में कड़े पहनाना, ये सब जो है शरीयत इस्लामिया के ख़िलाफ़ है। तो बच्चा तो यानी कि अभी छोटा बच्चा है वो तो मुकल्लफ ही नहीं, तो उस पर तो शरीयत का कोई हुक्म नहीं, लेकिन पहनाने वाले गुनहगार होंगे, जैसे कि शरीयत ने जिस चीज़ को मर्दों के लिए हराम किया आप उसे उस लड़के को ये पहना रही हैं आप हराम,
तो गुनाह आपको होगा, या लड़का यानी जो भी पहना है, अक्सर औरतें पहनाती, इसलिए मैंने कहा कि अगर वो पहनाती है तो गुनहगार होगी। बहरहाल ये यानी कि नज़र शरई है। अब इन्होंने यानी उस चूँकि उस ज़माने में बैतुल मुक़द्दस की खिदमत के लिए अपनी औलाद को वक्फ करना उस ज़माने में उनकी शरीयत में वाजिब था, यानी कि ये एक इबादत भी थी और ज़रूरी भी था, तो इसलिए उन्होंने ये मन्नत मानी। और जब मानी तो उन्होंने अब यानी कि मैंने गुज़िश्ता इतवार में बताया था कि ये हन्ना इमरान की बीवी और ईशा हत ज़करिया की बीवी, ये दोनों फाफुज़ा की बेटियां हैं, दोनों लावलद हैं, बूढ़ी हो चुकी, उम्र ज़्यादा हो चुकी है। हत ज़करिया की बीवी जो है उनका जिक्र फिर आगे चलकर आएगा, उनके साथ क्या मामला हुआ वो आगे आएगा तो हम उसको वहाँ बयान करेंगे। फ़िलहाल हत हन्ना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, इन्हें यानी कि हमल ठहर गया, हैज से पाक हुई तो फिर हमल ठहर गया। इन्होंने अपने शौहर इमरान से कहा कि मैंने ऐसी मन्नत मानी हुई है कि जो भी यानी कि मुझे यानी अल्लाह औलाद अता फरमाएगा वो बैतुल मुक़द्दस की खिदमत के लिए मैं आज़ाद कर दूंगी। तो हत इमरान ने कहा अरे ऐसी मन्नत मानी अगर लड़की हुई तो हत हन्ना फिर सोच में पड़ गए, हाँ अगर लड़की हुई तो उन्होंने जो है उस वक्त यानी कि फ़तकब्बल मिन्नी, अल्लाह तू मेरी दुआ को कबूल फरमा, इन्नक अंत समीउ अलीम, तू ही सुनने वाला और जानने वाला है ना, अब मैंने मन्नत तो मान लिया पूरा तुझी को करना है तो लड़का ही देना ताकि मेरी नज़र पूरी हो सके और बैतुल मुक़द्दस में खिदमत के लिए जा सके। इसलिए कि लड़कियों को नहीं रखा जाता था, सिर्फ लड़के, जैसे आजकल लड़कियां इमाम नहीं बन सकती, औरतें इमामत नहीं कर सकती, इमाम नहीं बन सकती, और इसी तरह से बैतुल मुक़द्दस की खिदमत में भी सिर्फ लड़के वक्फ होते थे, लड़कियां नहीं जाती थी, वो खिदमत नहीं करती थी। तो इन्होंने कहा कि अल्लाह अब कबूल करना तेरा काम है, हाँ फ़तकब्बल मिन्नी, तुम उससे कबूल फरमा, मेरी दुआ कबूल कर, लड़का देना, बोला नहीं है कि लड़का देना, लेकिन फ़तकब्बल मिन्नी इन्नक अंता समीउल अलीम कहकर मांग लिया है कि अल्लाह हाँ तू कबूल करेगा अगर मेरी दुआ के बैतुल मुक़द्दस के लिए नज़र मानी है, खिदमत के लिए वक्फ करूँगी तो लड़का देगा तभी तो नज़र पूरी होगी, तो देना लड़का है ना। अब आगे आयत नंबर ये 36 है, उसमें अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है फरम्मा वज़अतहा क़ालत रब्बी इन्नी वज़अतुहा उन्था, जब उन्हें यानी उन्होंने बच्चे को जना, उस जान को यानी बच्चे को जना, क़ालत रब्बी इन्नी वज़अतुहा उन्था, तो उन्होंने कहा, इमरान की बीवी ने कहा अल्लाह ए मेरे रब मैंने तो लड़की जनी, मन्नत मानी है बैतुल मुक़द्दस की खिदमत के लिए और ये तो लड़की हुई और लड़की करती नहीं तो मेरी तो नज़र पूरी नहीं हो सकेगी। इनको अफसोस हुआ, इन्होंने कहा क़ालत रब्बी इन्नी वज़अतुहा उन्था, ए अल्लाह मैंने तो लड़की जनी। अब ये कि यहाँ अफसोस हो रहा, इनको अफसोस हुआ, तो हालांकि अहादीस मुबारक में अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि लड़की पैदा हो तो अफसोस न करें, अफसोस न करें, लड़कियाँ अल्लाह की रहमत हैं, तो फिर इन्होंने अफसोस क्यों किया है ना, इनको अफसोस नहीं करना। हालांकि ये तो अगली शरीयत की है, हमारी शरीयत इन पर लागू नहीं होती, लेकिन अल्लाह की औलाद जो अल्लाह की नेमत है, चाहे लड़का हो या लड़की हो, तो लड़का हो या लड़की कोई भी हो, बहरहाल उस पर हमें अफसोस नहीं करना चाहिए। तो इन्होंने अफसोस किया, तो भाई क्यों किया अफसोस, तो कहते हैं ये अफसोस जो है ना वो महरूमी का था, अपनी नज़र पूरी ना होने का अफसोस था, इसलिए नहीं कि लड़की है, लड़की होने का अफसोस नहीं था, बल्कि इस चीज़ का अफसोस था कि मेरी नज़र पूरी नहीं हो सकेगी, मैंने अल्लाह के लिए जो नज़र मानी थी वो मुकम्मल नहीं हो सकेगी, ये यानी कि अफसोस था। एक मालदार यानी एक फ़कीर आदमी हो, गरीब आदमी, फ़कीर आदमी है, जब भी फ़कीर कहें तो वो मांगने वाला फ़कीर मुराद नहीं होता है ना, हमारी ज़ुबान पर जब भी फ़कीर लफ्ज़ आता है ना तो वो मांगने वाले फ़कीर मुराद नहीं होते, उससे मुराद कौन सा फ़कीर होता है, जो साहिब निसाब ना हो, है ना, जो साहिब निसाब, आप में से जिसके पास भी इतना पैसा नहीं है जो ज़कात अदा कर सके यानी साहिब निसाब हो तो फ़कीर है, वो फ़कीर है ना। अभी कुछ ऐसे हैं यानी कि बालिग हैं, जैसे ये बच्चे बैठे हुए हैं या जो भी बंदा अभी कमाना शुरू किया है, अभी बैंक बैलेंस इतना पहुंचा नहीं है कि वो यानी कि साहिब निसाब हो जाए तो फ़कीर है, वो फ़कीर है। तो वो फ़कीर जब भी हम यानी फ़कीर कहते हैं तो उससे मुराद वो फ़कीर नहीं होता जिसे हम फ़कीर कहते हैं, इससे मुराद वो फ़कीर होता है जो साहिब निसाब नहीं, गरीब आदमी। तो कहते हैं कि अब एक फ़कीर आदमी या कोई गरीब आदमी जो है ना वो एक तमन्ना करे काश कि मेरे पास भी, मैं भी मालदार होता, मेरे पास भी रुपया पैसा होता, माल होता, मालो दौलत होती, तो मैं भी जुआ खेलता, शराब पीता, मैं भी क्लब में जाकर पार्टियां करता। अगर वो ये करे, ये तमन्ना अगर उसकी है तो गुनहगार होगा,
वो इस तमन्ना पर गुनहगार होगा। अगर उसकी तमन्ना ऐसी यानी कि वो यानी अफसोस कर रहा है, ये अफसोस है, इस अफसोस पर वो गुनहगार होगा। अफसोस यूँ कर रहा है कि काश के यानी मैं गरीब हूँ, मेरे पास रुपया पैसा नहीं, काश के मेरे पास मालो दौलत होता, रुपया पैसा होता, तो मेरे पास भी बंगला होता, गाड़ी होती, है ना, मैं भी अच्छी लाइफ स्टाइल गुजारता, अच्छा अच्छा खाता बड़े बड़े होटल में जाकर। ये एक ऐसी यानी एक ऐसा अफसोस है कि जिसमें ना कोई गुनाह है ना कोई सवाब है, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं, गुनाह भी नहीं है लेकिन सवाब भी नहीं है। लेकिन वहीं वो गरीब आदमी एक अफसोस करता है, या मैं गरीब हूँ, अल्लाह ने मुझे माल और दौलत नहीं दी, अगर अल्लाह ने मुझे काश के माल और दौलत दिया होता, मेरे पास रुपया पैसा होता, तो मैं भी ज़कात अदा करता, मैं भी हज करता, मैं भी हरमैन शरीफैन की ज़्यारत करता, एक दिल में ये तमन्नाएँ आ रही है, मैं भी फ़ुकरा मसाकिन पर सखावत करता और उनके यानी कि खूब देता मांगने वालों को। तो अब ये अच्छी यानी कि अफसोस कर रहा है गरीब होने पर, लेकिन किस बात के लिए, अच्छे कामों के लिए। इस नीयतों पर उस गरीब आदमी को सवाब मिलेगा, उसे ज़कात का भी सवाब मिलेगा, उसे हज्जो ज़्यारत का भी, अगर नहीं कर सका, कभी मालदार नहीं हुआ, गरीब का गरीब ही रहा, तब भी हज्जो ज़्यारत का सवाब मिलेगा कि दिल में तमन्ना तो थी या काश के रुपया पैसा होता तो करता, तो उसे सवाब मिलेगा। तो बहरहाल हर अफसोस बुरे नहीं होते हैं, कुछ अफसोस बुरे होते हैं, कुछ अफसोस जो है वो अच्छे भी होते हैं। तो इन्होंने जो अफसोस किया वो इस बात पर कि काश के लड़का हुआ होता तो मेरी नज़र पूरी होती, वो बैतुल मुक़द्दस की खिदमत करता। तो यहाँ भी अफसोस इबादत के तर्क पर है कि मेरी इबादत पूरी नहीं हो सकेगी, अल्लाह के लिए मैं बेटा नहीं दे पाई, इसलिए अफसोस है। तो इन्होंने कहा कि ऐ मेरे रब, मैंने तो लड़की को जना, वल्लाहु आलमु बिमा वज़अत, अल्लाह बेहतर जानता है कि उन्होंने क्या जना है, अल्लाह जानता है कि उनको क्या पैदा हुआ, इसलिए अल्लाह ही ने तो दिया है, अल्लाह ने तो दे। अब यहाँ वज़अत है, ये हमारी किरत है, हमारी किरत में वज़अत ताके साकिन यानी जज़्म के साथ है, वज़अत। तो ये जो है अल्लाह, इसका माना हुआ कि अल्लाह जानता है जो कुछ उन्होंने जना, अल्लाह को पता है ना। मतलब ये कि ऐ हन्ना, तुम कह रही हो कि अल्लाह है ना, मैंने तो लड़की जनी, अल्लाह को पता है कि तूने बच्ची जनी है, अल्लाह जानता है कि वो बच्ची बड़ी अफजल व आला है, अल्लाह जानता है कि वो बच्ची कैसी, उसका क्या मकाम व मरतबा है, हन्ना तुझे नहीं पता। यानी दूसरी किरतों में जो है वो यूँ भी है कि वल्लाहु आलमु बिमा वज़अतु, तो ताके जम्मा के साथ पेश के साथ, तो माना होगा अल्लाह जानता है जो कुछ मैंने जना, यानी ये अफसोस कर यानी उस पर यानी कि उज़्र पेश करें कि अल्लाह बेहतर जानता है, अब मैं अपनी नज़र पूरी नहीं कर सकूँगी, मैं वो इबादत नहीं कर सकूँगी बैतुल्लाह की, बैतुल मुक़द्दस की खिदमत के लिए मैं औलाद नहीं दे सकूँगी, तो अब यानी इसमें मेरा तो कुछ नहीं, अल्लाह बेहतर जानता है कि मुझे यानी लड़की पैदा हुई, अल्लाह जानता है, तो मैं तो माज़ूर हूँ। बहरहाल तो ये यानी मुख्तलिफ़ किरत हैं, अल्लाह फरमाता है अल्लाह ज़्यादा जानता, अल्लाह बेहतर जानता है कि उन्होंने क्या जना है, लड़की हुई है, वह लैसा ज़करुकल उनसा, और वो लड़का जो तुमने मांगा था वो इस लड़की जैसा नहीं जो मैंने दी है, यानी मुज़क्कर जो वो मौनस की तरह नहीं, यहाँ ये है कि वलैसा ज़करुकल उनसा, मुज़क्कर मेल फीमेल की तरह नहीं, मुज़क्कर मौनस की तरह नहीं है, अज़कर कल उनसा, मुज़क्कर उनसा की तरह यानी औरत की तरह नहीं है, है ना, मर्द औरत की तरह नहीं है। मतलब ये है कि यानी वैसे तो तमाम मर्द अफजल हैं औरतों से, अर्रिजाल क़वामून अला निसा, अल्लाह ने मर्दों को औरतों पर हाकिम बनाया। इसी तरह से जो है अल्लाह ताला ने कुरान पाक में दूसरी जगह इरशाद फरमाया कि हमने मर्दों को औरतों पर एक दर्जा अता फरमाया, यानी कि बुलंद अता फरमाया। तो बहरहाल मर्दों का मकाम बुलंद है, लेकिन ये यानी कि जिन्स और नौ के अतबार से सारे यानी कि मर्द के अफराद सारी औरतों के अफराद पर अफजल हो ऐसा नहीं है, नौए मर्द जो है नौए औरत से अफजल है, यानी मर्द होना ये औरत होने से अफजल है। ये और बात है कि कुछ ऐसी भी औरतें निकल आती हैं जो मर्दों से अफजल है, है ना, उनमें से हज़रत मरियम भी हैं, ये पैदा होने वाली बच्ची कल ये जिसके बारे में अल्लाह फरमाता है कि लैसा ज़करुकल उनसा, मुज़क्कर जो तुमने मांगा था, वो लड़का जो तुमने मांगा था वो इस लड़की की तरह नहीं होता, ये बड़ी बाबरकत है, जो लड़की हमने अता की है वो बड़ी बाकमाल अता की है और बड़ी बाबरकत मुतबर्रक अता की है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने यानी कि हज़रत मरियम की ये तारीफ़ बयान फरमाई कि ये पैदा होने वाली लड़की तुम्हारे मांगे हुए लड़के से अफजल है। अच्छा, तो ये हज़रत मरियम वो यानी कि मर्दों कई मर्दों से अफजल है, इसी तरह से हज़रत आयशा सिद्दीका कई मर्दों से अफजल है, हज़रत फातिमा जहरा कई मर्दों से अफजल है, और ऐसी कुछ औरतें होती हैं जो काफ़ी मर्दों से अफजल होती है। एक यानी रूहुल मानी में रूहुल बयान में एक हिकायत बयान की गई, तफसीर की किताब रूहुल बयान अल्लामा इस्माइल हक़ी की, उसमें एक हिकायत बयान की गई कि हज़रत राबिया बसरिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा
آپ سے یعنی کہ آپ کے سامنے بیان کیا گیا کہ مرد جو ہے نا وہ عورتوں سے افضل ہوتے ہیں، کسی نے ایسے کہا کہ مرد جو ہیں وہ عورتوں سے افضل ہوتے ہیں، یعنی عورتیں کچھ بھی کیسی بھی ہو جائیں کسی بھی مقام کو پہنچے لیکن مرد افضل ہوتے ہیں، ہے نا؟ حالانکہ ایسا نہیں ہے، ایک جاہل آدمی ہو، ایک بے نمازی آدمی ہو اور ایک تہجد گزار نمازی عورت ہو تو وہ مرد سے افضل ہے، وہ اس مرد سے افضل ہے، ہاں تو ایسا لیکن یہ کہ مردیت جو ہے نا وہ عورتیت سے افضل ہے، مرد ہونا عورت ہونے سے افضل ہے، یہ ایک مطلق بات ہے، عام طور پر یہ بات ہے نا. اسی وجہ سے مرد جو ہے نا عورت جو ہے وہ امام نماز کی امام نہیں بن سکتی ہے، وہ خلیفہ اور بادشاہ نہیں بن سکتی ہے، قاضی نہیں بن سکتی ہے، جج نہیں بن سکتی ہے، یہ ساری یعنی کہ چیزیں کہ عورت یہ سارے کام نہیں کر سکتی ہے، اس کو اجازت نہیں ہے، ہے نا، اذان نہیں دے سکتی ہے، ہے نا، وہ نماز نہیں پڑھا سکتی، اذان نہیں دے سکتی ہے، مرد یہ سارے کام کر سکتے ہیں. بہرحال تو بات یہ کہ حت یعنی کہ کچھ اور حت رابعہ بصریہ سے کے سامنے بتایا گیا یعنی بیان کیا گیا کہ بہت یعنی مرد جو ہے نا وہ افضل ہوتے ہیں عورتوں سے، تو حت رابعہ بصریہ نے کہا ہاں ایسا بالکل ایسا مت کہو، عورتوں کو کم مت سمجھنا، عورتوں کو حقیر اور کم مت سمجھنا، اس لیے کہ یہی عورتیں ہیں جو انبیاء اولیاء کی کان ہیں، یہی عورتیں ہیں جو انبیاء اولیاء کی کان ہیں، کہ یہیں سے انبیاء اولیاء پیدا ہوتے ہیں. حضرت رابعہ بصریہ فرماتی ہیں کہ کوئی نبی ایسا نہیں یا کوئی انسان ایسا نہیں جو بغیر ماں کے پیدا ہوا، بغیر ماں کے پیدا ہوا، بغیر باپ کے تو پیدا ہوا لیکن بغیر ماں کے کوئی پیدا، ایک حضرت آدم و حوا کو چھوڑ دیں، وہ پہلے انسان ہیں، وہ بغیر ماں باپ کے پیدا ہوئے، انہیں تو اللہ نے اپنے ہاتھ سے بنایا، تو وہ چھوڑ دیں، پھر دنیا میں، اور وہ تو جنت میں بنائے گئے نا، دنیا میں کوئی انسان ایسا پیدا نہیں ہوا جو بغیر ماں کے پیدا ہو جائے، بغیر باپ کے تو ہوا لیکن بغیر ماں، بغیر باپ کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے لیکن بغیر ماں کے تو کوئی پیدا نہیں ہوا. تو کہتے ہیں کہ عورتوں کو کم مت سمجھو، اس لیے کہ یہی عورتیں انبیاء اولیاء کی کان ہیں، انہی سے انبیاء اولیاء پیدا ہوتے ہیں، تو ان کا بھی بڑا اعلیٰ مقام و مرتبہ ہے. بہرحال ماں کا مقام و مرتبہ کہ اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں نا کہ کاش کہ میری ماں زندہ ہوتی، میری ماں زندہ ہوتی، ہے نا، آج وہ دیکھتی کہ میں کس مقام پر پہنچا. بھائی ماؤں کو یعنی ماں باپ، صرف ماں نہیں، ماں باپ کو ایک یعنی شوق ہوتا ہے کہ میری اولاد ترقی کرے، اور جب اولاد ترقی کرے تو اسے دیکھ کر ماں باپ کا سینہ یعنی چوڑا ہو جاتا ہے، وہ خوش ہوتے ہیں، فخر کرتے ہیں کہ بھائی ہماری اولاد جو ہے اس اعلیٰ مقام کو پہنچی، چاہے وہ دنیاوی عہدہ ہو، چاہے دینی عہدے پر اعلیٰ مقام حاصل کرے، بہرحال دین میں چاہے دنیا میں وہ اعلیٰ مقام حاصل کرے تو ماں باپ خوش ہوتے ہیں، ان کو خوشی ہوتی ہے کہ میرے بیٹے نے ترقی کی ہے. تو ابھی ایک یعنی کہ وہ بچہ مدثر نام کا بچہ نہیں، اسے گولی لگی اور وہ شہید ہو گیا پروٹیسٹ میں، ہے نا، تو اس کی ماں جو رو رہی تھی، بھائی بیٹا چلا گیا، 17-18 سال کا نوجوان بیٹا چلا گیا، تو ٹھیک ہے وہ غم تو ہے، رونا تو آئے گا ہی، لیکن پھر بھی وہ فخر کرے کہ میرے بیٹے نے اسلام کے لیے جان قربان کی ہے، نبی کی شان کے لیے جان قربان کی. تو بہرحال اس ماں کو اس بات پر فخر. اسی طرح صحابیات جو ہیں وہ اپنی اولادوں کو، اپنے گھر والوں کو قربان کر دینے پر فخر محسوس کرتی تھی کہ بھائی میں نے اپنی اولاد اسلام کی خاطر قربان کی ہے، فخر کرتی تھی. تو بہرحال یہ جو ہے نا بھائی ہر ایک کو، تو اللہ کے رسول بھی فرماتے ہیں کاش کہ میری ماں زندہ ہوتی، مجھے اس مقام پر دیکھتی نا، نبوت و رسالت کا اعلیٰ مقام کہ اس مقام پر کائنات میں کوئی نہیں ہے، اللہ نے سارے انبیاء اور رسول کا سردار بنایا، خاتم النبیین بنایا، تو ماں کتنا خوش ہوتی نا، سید آمینہ کو کتنی خوشی ہوتی. لیکن ایک یعنی وہ سرکار فرماتے ہیں کاش کہ میری ماں آج زندہ ہوتی، وہ اپنے حجرے میں ہوتی، اپنے گھر میں کمرے میں ہوتی، میں عشاء کی نماز پڑھا رہا ہوتا اور نماز پڑھا دو رکعت پڑھا چکا ہوتا، اور میری ماں مجھے پکارتی ہے محمد، اور میں لبیک کہتا ہوا دوڑ کر حاضر ہو جاتا، ہاں امی جان بولو کیا کام ہے، دوڑ کر حاضر ہو جاتا. یہ ماں کا بڑا اعلیٰ مقام ہے نا. اگر حضور کی والدہ ہوتی تو حضور ان کی بھی یعنی حضور کی رضائی ماں تھی حضرت حلیمہ سعدیہ، جنہوں نے دودھ پلایا، تو سرکار نے ان کی یہ تعظیم کی کہ اپنی چادر بچھا کر انہیں بٹھایا ہے. اپنی حقیقی ماں ہوتی تو سرکار کیسی تعظیم کرتے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت، رب کی مرضی یہ ہے کہ ماں باپ نہ رہے، ماں باپ نہ رہے، باپ کا تو سایہ پہلے ہی چلا گیا، یتیم پیدا ہوئے، لیکن ماں کو بھی بچپن ہی سے اٹھا لیا.
कि ये सवाल ही पैदा ना हो कि यानी कि माँ की मोहब्बत या फिर माँ की तआज़ीम करना और ये सारी चीज़ें जो है नहीं। हाँ, आपने यानी ये रखा कि भाई माँ से आपको बड़ा लगाव था, माँ से बड़ी मोहब्बत थी और लोगों को तो ये तालीम दी कि माँ बाप का क्या आला मकाम व मरतबा है और उनकी कैसी खिदमत करनी चाहिए, कि आप पूरी ज़िंदगी भी माँ बाप की खिदमत करें तब भी आप माँ बाप का हक़ अदा नहीं कर सकते। आप चाहो कि मैं माँ बाप का हक़ अदा कर दूँ, आप माँ बाप का हक़ अदा नहीं कर सकते। सरकार ने माँ के कदमों में जन्नत का यानी कि की बशारत दी कि तुम्हारी माओं के कदमों में अल्लाह ने जन्नत रखी है, तो बाप को जन्नत का दरवाज़ा बना दिया है। बाप जन्नत का दरवाज़ा है और माँ के कदमों में जन्नत। बहरहाल तो यहाँ यानी कि हज़रत हन्ना जो है उन्होंने जब यह किया, अल्लाह फरमाता कि ये जो लड़के ना वो बड़े आला मकाम के, वो तुम्हारे मांगे हुए लड़के जैसी ये लड़की नहीं है बल्कि इसका आला मकाम है। वइन्नी समैतुहा मरियम, कहते हैं कि अब हज़रत हन्ना कहती है अल्लाह मैंने इसका नाम मरियम रखा है ना। मरियम जो है ये इब्रानी लफ्ज़ और इब्रानी ज़बान में मरियम का माना होता है आबिदा ज़ाहिदा, अल्लाह की इबादत करने वाली। बचपन ही में नाम रख दिया आबिदा, इसलिए कि अब अल्लाह तबारक व तआला ने यानी कि इन्हें कबूल किया है, हज़रत मरियम को कबूल किया और ये बच्चे अब यानी कि खिदमत बैतुल मुक़द्दस की खिदमत करना ये तो नहीं हो सकता था, तो अब इन्होंने नियत बदल ली, नियत चेंज कर ली। हज़रत हन्ना ने कहा कि ठीक है इबादत यानी वो खिदमत ना सही तो इबादत करेगी लेकिन मैं अपना काम तो नहीं करवाऊँगी, मैंने मन्नत मान लिया तो अपना काम घर का काम नहीं करवाऊँगी, ये रहेगी तो बैतुल मुक़द्दस ही में लेकिन इबादत करेगी। और अल्लाह ने भी अपना कानून चेंज कर दिया, अल्लाह ने भी अपना कानून जो है वो क्या कर दिया, चेंज कर दिया। अभी तक ये था कि जैसे यहाँ मस्जिद हमारे यहाँ औरत जो इमाम नहीं बन सकती वैसे ही बैतुल मुक़द्दस की खिदमत औरत नहीं कर सकती थी, अल्लाह ने कानून चेंज किया कि अब वो बैतुल मुक़द्दस में जा सकती है। झाड़ू भी मारती थी हज़रत मरियम बैतुल मुक़द्दस में, पानी भी भरती थी है ना, झाड़ू भी लगाती थी और इबादतों में मसरूफ़ रहती थी। उनका एक कमरा हज़रत ज़करिया ने ऊपर बनाया बैतुल मुक़द्दस के बालाखाने में, बालाखाना के तो ऊपर बालकनी ऊपर के इलाके में, तो यहाँ यानी कि मर्दों के यानी इबादत की जगह तो ऊपर सीढ़ियाँ चढ़कर जाओ तो ऊपर जो है हज़रत मरियम का कमरा, वो कमरा हज़रत ज़करिया ने तामीर किया और वहाँ हज़रत मरियम रहती थी और वहीं इबादतें करती थी, आगे उसका जिक्र आएगा। तो ये कहती है मैंने इनका नाम मरियम रखा। अब नाम रखने का हक़ जो है ना वो बाप का है, नाम रखने का हक़ अपनी औलाद यानी बच्चा पैदा हो तो नाम रखने का हक़ माँ बाप का है, लेकिन अगर बाप यहाँ चूँकि बाप नहीं थे, हज़रत इमरान जैसे ही वो हामिला हुई उनका इंतकाल हो गया था तो हज़रत मरियम जो है ना वो ये वइन्नी समैतुहा मैंने इसका नाम रखा कहकर हन्ना ही बताना चाहती अल्लाह ये यतीमा है, बाप है नहीं कि नाम रखे, मैंने नाम रखा तो ये यतीमा है और मैंने इसका नाम मरियम रखा आबेदा ताकि इबादत गुजार बने, है ना। और नामों का बंदों के अमल पर बड़ा असर होता है, जैसा नाम होगा वैसा उसके आमाल पर उसके काम पर उसकी लाइफ में असर होगा, तो हमें अच्छे अच्छे नाम रखने चाहिए, बुज़ुर्गान दीन की निस्बत से नाम रखने चाहिए। कभी कभी होता क्या है कि बुज़ुर्गों का नाम ऐसा होता है कि जिसका माना कुछ भी नहीं, जिसका कोई माना यानी ऐसा ठीक ठाक कोई माना नहीं, लेकिन वो बुज़ुर्ग का नाम है ना तो फिर नाम रखो उनकी निस्बत से रखो, माना क्या वो मत देखो, है ना। मिसाल के तौर पर एक सहाबी रसूल हैं जिनका नाम है हंजला, हंजला है ना। अब ये हंजला हंजल से बना है, हंजल किसे कहते हैं, कड़वा फल आता है, कड़वा फल आता है, ऐसा छोटे छोटे से फल आते हैं, वो हंजल का जो फल है ना वो इतना कड़वा होता है कि अगर शहद में मिलाकर खाओ ना तो शहद भी कड़वा लगे, इतना कड़वा फल आता है। कभी आप लोगों ने साफ़ी पियो, किसी को पता हो साफ़ी है ना, वो बहुत कड़वी आती है, ये उस साफ़ी से भी ज़्यादा कड़वा होता है ना, इतना ज़्यादा कड़वा। तो ये हंजल, तो हंजला भाई कड़वा फल, कड़वा फल तो माना तो कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन वो ग़स्लुल मलाइका सहाबी हैं, वो सहाबी रसूल जिन्हें फ़रिश्तों ने गुस्ल दिया, शादी हुई थी शबे ज़ुफाफ थी है ना, सुहागरात थी और अपनी बीवी के साथ थे और अल्लाह के रसूल ने सुबह सवेरे ऐलान किया फ़ौरन सारे लोग हाजिर हो जाएं जिहाद के लिए, जाना है रवाना होना, लश्कर रवाना हुआ है, अगर ये गुस्ल करने जाते तो यानी लश्कर रवाना हो जाता तो ये बग़ैर गुस्ल के ऐसे ही पहुंच गए, वैसे ही पहुंच गए, और जब यानी कि लश्कर साथ में रवाना हुआ तो बग़ैर यानी कि गुस्ल ही के थे और वहाँ पहुँचे, जंग की शहीद हो गए,
शहीद हो गए, जंग किए और शहीद हो गए। कहते हैं कि आपको फरिश्ते यानी ले गए, गायब हो गए, लाश ही गायब हो गई और फिर आपको पूरे मैदान में तलाश किया जा रहा है। सरकार फरमाते हैं तलाश करो, हंजरा कहाँ गया, तलाश करो, मिल नहीं रहा। तो बहुत तलाश किया, नहीं मिले, नहीं मिले। उसके बाद फिर सरकार ने दोबारा फरमा के जाओ वापस तलाश करो। अब मिल गए, वहाँ रखे हुए थे, बारों से पानी टपक रहा था, है ना, गुस्ल हो चुका था वो। सरकार यानी साहबा ने कहा रसूलल्लाह मिल गए। सरकार ने फरमाया फरिश्ते ले गए थे गुस्ल देने के लिए। तो गसलुल मलाइका का लक़ब आपको हासिल है कि फरिश्तों ने यानी गुस्ल दिया आपको, तो बड़े यानी कि अच्छा नाम है। एक यानी सहाबी जो है ना, इनामों का असर होता है, वो असर मैं बताना चाहता हूँ कि एक सहाबी जो अल्लाह के रसूल की बारगाह में, जब वो उन्होंने इस्लाम कबूल किया, यानी एक शख्स है इस्लाम, एक पूरा यानी कि वफद आया, पूरा यानी काफिला आया, बहुत से लोग थे, पूरी जमात थी और उन्होंने इस्लाम कबूल किया। अब जब इस्लाम कबूल किया तो सरकार ने फरमाया क्या नाम, तो उन्होंने कहा हुज्न, उनका नाम था हुज्न। हुज्न का माना होता है गम, हुज्न का माना गम। तो सरकार ने फरमाया कि नाम बदल दो, सईद रख लो या साद रख लो, साद रख लो, खुश यानी कि और अच्छा नाम हो, नेक बख्त। तो उन्होंने कहा नहीं, मुझे मेरा नाम पसंद है, मैं ही रखूँगा, मुझे मेरा ये नाम पसंद है, मैं ही रखूँगा। सरकार ने कहा ठीक है, कोई यानी ज़बरदस्ती तो है नहीं, ठीक है रखो। तो आपके बेटे मुसैब, हुस्न के बेटे मुसैब और मुसैब के बेटे सईद, ये पूरा नाम है सईद इब्न मुसैब इब्न हुस्न। हुस्न और मुसैब दोनों सहाबी रसूल हैं, बाप बेटा, हुस्न और मुसैब दोनों बाप बेटे सहाबी रसूल हैं। और मुसैब के बेटे सईद वो ताबईन में से हैं और सैयदुत ताबईन हैं, ताबईन में बड़ा आला मकाम है ना। तो ये जो है ना सईद कहते हैं, सईद इब्न मुसैब जो है वो कहते हैं कि मेरे वालिद बयान करते हैं, मुसैब बयान करते हैं कि काश के मेरे वालिद ने अपना नाम बदल लिया होता, काश के मेरे वालिद ने सरकार के कहने पर अपना नाम बदल लिया होता तो हमारे घर में खुशहाली आ जाती, है ना। उन्होंने हुस्न रहने दिया, हमारे घर में हमेशा गम ही गम रहा है, हमेशा हमारे घर में गम ही गम रहा। तो नामों का असर जो है हमारी ज़िंदगियों पर होता है, तो अच्छे नाम रखने चाहिए। हज़रत हन्ना ने अपनी बेटी का नाम मरियम यानी कि आबिदा रखा ताकि वो इबादत गुजार बने। आगे के हालात इंशाअल्लाह आइंदा तफसीर में बयान किए जाएंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।